मैं प्रेमपाल, मैंने एक इम्प्रूवमेंट किया है। ये चेयर है, तो जब मैं इस पे वेल्डिंग करता था तो इसकी चेयर पे बैठने से मेरी जो है हाथ चलाने में मेरे को परेशानी होता था। और ये रोटी टेबल का फुट स्विच है, तो ये भी पैर से दबाने में परेशानी होता था। तो इसमें मैंने एक सुधार किया है, एक इम्प्रूवमेंट किया हूँ, जो मैं आपको दिखाता हूँ। आइए आप देख सकते हैं, ये चेयर मैं बनाया हूँ इसके लिए, और इस पर मैं अपना नाम भी लिख दिया हूँ। और इस पे मैं जब बैठ के आराम से वेल्डिंग करता हूँ तो ये रोटी टेबल का फुट स्विच है, तो मेरा पैर और इस चेयर के उस पर आराम से टिक रख के काम चालू हो जाता है मेरा। अब मेरे को कोई परेशानी भी नहीं होती है इसमें। थैंक यू।